कोई दर्द तो नहीं है? नहीं। रिलैक्स, एकदम ढीला छोड़ दो। गुड। दर्द आया? नहीं। एकदम ढीला। परफेक्ट। हाँ, अब लगा लो। गुड। सांस लो गहरा, छोड़ो। ये पेन है क्या? नहीं। नहीं। गुड गुड। रिलैक्स। रिलैक्स। गुड। हाँ, अभी खड़ा होकर सारे मूवमेंट चेक करो। आगे झुक के देखो। दर्द आ रहा है? बिल्कुल जा पा रहे हो नीचे? ये जो दर्द अब नहीं है, बिल्कुल पीछे पीछे वाला चेक करो। ठीक है। गर्दन में कैसा लग रहा है? किसी में दर्द नहीं है? हाँ सर। पहले थोड़ा बहुत आ रहा था, वो अब बिल्कुल नहीं आ रहा है? पहले चलो बता रहा था, अब नहीं है। ठीक है, चलो।